अस्सलाम वालेकुम। मैं मकसूद मालूका। आज हम लहसुन के फ़ायदे बताएंगे। उन भाइयों के लिए बताएंगे जो खांसी से ज़्यादा परेशान हुए पड़े हैं, जिनके गले में दर्द रहता है। तो ये लहसुन खाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है और जो गले में दर्द होता है वे हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। और दूसरा, ये खून साफ़ करता है, हाजमे को ठीक करता है। तो सुबह सुबह खाली पेट 1, 2, 3 कली ज़रूर खानी चाहिए खाली पेट, और ऊपर से पानी पी लेना चाहिए। इंशाल्लाह ये बहुत पावरफुल दवा है। तो वीडियो को भाई ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर करो। अस्सलाम वालेकुम।